अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं हूँ फराज सैयद FG गोट फार्म भोपाल से। आज हम आपके सामने लाए हैं एक बहुत ही खूबसूरत कोटा जो कि अभी अदन से 2 दांत कर रहा है और माशाल्लाह बहुत अच्छी क्वालिटी में है। 35-36 इंच हाइट पे अदंत में माशाल्लाह और लुक वगैरह, सिक्का, चेहरा, कान वगैरह बहुत माशाल्लाह है। और वो बकरा आपके सामने बताएंगे फैज़ भाई। ये देखिए अब बकरा माशाल्लाह एक नंबर चीज़। अस्सलाम वालेकुम फैज़ भाई। अस्सलाम। फैज़ भाई क्या बताएंगे आज आप? भाई ये कोयटा है जी। अदंत बच्चा है, इसने जस्ट अभी दांत तोड़े हैं। अच्छा अच्छा। और ये है माशाल्लाह अपना 35-36 हाइट पे और 48-50 किलो वेट है। माशाल्लाह माशाल्लाह मुंह से ही खा रहा है, आप देख सकते हैं बकरा को। माशाल्लाह बहुत एग्रेसिव बच्चा है। माशाल्लाह। चलो बस बस बस। कलर कॉम्बिनेशन तो बहुत अच्छा। हाथ से दांत दिखा दिए, क्या है वीडियो में लोगों को दिक्कत नहीं होगी फिर बाद में। देख लीजिए जस्ट अभी तोड़े दांत उसने। 2 दांत निकाल रहा है माशाल्लाह। जी, बहुत बहुत प्यारा बच्चा है माशाल्लाह। बहुत अच्छी चीज़ है माशाल्लाह। कितना 50 किलो लगभग वजन है इसका? 48-50 बता रहे हैं आप। 50 और 35 से 36 इंच हाइट है माशाल्लाह। चलो चलो। फैज़ भाई प्राइस मेंशन करने का कुछ इरादा है क्या आपका? नहीं भाई, कॉल आएगा तो उस पर मैं बता देंगे। अच्छा कोई अच्छा अच्छा इरादा नहीं है। माशाल्लाह। फैज़ भाई कितना दाना उठा लेता है ये रोज? 1.5 से 2 किलो। 1.5 किलो करीब दाना उठा लेता है। मान के चलिए 1.5 किलो दाना उठाता है। हाँ माशाल्लाह, उसकी पर्सनालिटी देख के लग रहा है भाई वो उठा लेता होगा 1-1.5 किलो दाना तो। चलिए शुक्रिया फैज़ भाई, जज़ाकल्लाह खैर टाइम देने के लिए भाई। जल्दी भगा इनको जाके।